उस रात मैंने यार खुद से एक प्रॉमिस किया था और उसी प्रॉमिस ने ना आज ने यार पूरी मेरी ज़िंदगी बदल के रख दी। सच कहूँ ना यार, तो उस दिन मेरे पास सब आंसर नहीं था यार। बस इतना पता था कि अगर आज नहीं बदला ना तो ज़िंदगी भर पछताता रहूँगा। मैंने किसी और को बदलने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं की भाई। बस हर दिन ना यार खुद का एक बेटर वर्जन बनने का ना प्रॉमिस किया। आज भी मैं परफेक्ट नहीं हूँ भाई, लेकिन कल वाले सचिन से बेटर ज़रूर हूँ। और कल बताऊँगा भाई मैं वो एक आदत जिसने ना मेरी पूरी लाइफ का ना डायरेक्शन बदल के रख दिया है यार।